हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग। आशा करती हूँ कि आप सब ठीक ही होंगे। बच्चों, आज के इस वीडियो में सीखेंगे 20 वर्ड्स का नाम इंग्लिश और हिंदी में। बच्चों, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखो बच्चों, ये है पिजन। पिजन को हिंदी में कबूतर कहते हैं। कबूतर को शांति के रूप में माना जाता है। देखो बच्चों, ये है पैरोट। पैरट को हिंदी में तोता कहते हैं। यह एक लोकप्रिय, बुद्धिमान और रंग बिरंगा पक्षी है। देखो बच्चों, ये है मायना। मायना को हिंदी में मैना कहते हैं। यह सभी का नकल करने की क्षमता के लिए जाना जाता है। बच्चों, ये है स्पाइरो। स्पाइरो को हिंदी में गोरैया कहते हैं। यह एक छोटी सामान्य पक्षी है जो घरों के आसपास दिखाई देती है। बच्चों, ये है हेरॉन। हेरॉन को हिंदी में बगुला कहते हैं। यह लंबी टांगों और गर्दन वाली पक्षी है। देखो बच्चों, ये है हैन। हैन को हिंदी में मुर्गी कहते हैं। मुर्गियां अपनी एक आंख खोलकर भी सो सकती है। देखो बच्चों, ये है पीकॉक। पीकॉक को हिंदी में मोर कहते हैं। यह वर्षा ऋतु में पंख फैलाकर नृत्य करता है। प्यारे बच्चों, ये है क्रेन। क्रेन को हिंदी में सारस कहते हैं। यह बगुला की तरह दिखता है। देखो बच्चों, ये है आउल। आउल को हिंदी में उल्लू कहते हैं। यह रात में जगने वाला पक्षी है। बच्चों, ये है पैट्रिज। पैट्रिज को हिंदी में तितर कहते हैं। यह मजबूत शरीर वाला पक्षी है। देखो बच्चों, ये है क्रो। क्रो को हिंदी में कौवा कहते हैं। यह सभी पक्षियों में सबसे बुद्धिमान पक्षी है। बच्चों, ये है कॉक। कॉक को हिंदी में मुर्गा कहते हैं। यह इंसानों से कई बेहतर देख सकता है। बच्चों, ये है स्वान। स्वान को हिंदी में हंस कहते हैं। यह लंबी गर्दन वाला एक सुंदर पक्षी है। देखो बच्चों, ये है काइट। काइट को हिंदी में चील कहते हैं। यह शिकारी पक्षी के रूप में जाना जाता है। देखो बच्चों, यह है वुडपेकर। वुडपेकर को हिंदी में कठफोड़वा कहते हैं। यह एक ऐसा पक्षी है जो अपनी चोंच से पेड़ों के तनों में छेद कर सकता है। बच्चों, ये है पेंगुइन। पेंगुइन को हिंदी में पेंगुइन ही कहते हैं। यह एक उड़ानहीन पक्षी है और अपने सफ़ेद काले रंग के लिए जाना जाता है। देखो बच्चों, ये है हमिंग बर्ड। हमिंग बर्ड को हिंदी में हमिंग बर्ड ही कहते हैं। यह सबसे छोटी चिड़िया है। देखो बच्चों, ये है ईगल। ईगल को हिंदी में गरुड़ कहते हैं। यह एक शिकारी पक्षी है। बच्चों, ये है वल्चर। वल्चर को हिंदी में गीद कहते हैं। यह मरे हुए जानवरों का मांस खाते हैं और पर्यावरण की सफाई करते हैं। प्यारे बच्चों, ये है डक। डक को हिंदी में बतख कहते हैं।
यह एक पानी में रहने वाला पक्षी है जिसके पैर छोटे और चोंच चौड़ी होती है।